बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है जी आप सब खैरियत से होंगे। मेरी बताई हुई एहतियात, हिदायत और नुस्ख़ात पे अमल करके एक सेहतमंद और खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। आज का जो मेरा टॉपिक है वो बड़ा अहम टॉपिक है। सर्दियाँ आ रही हैं और सर्दियों में अक्सर लोग खांसी, नज़ला, बुखार और ज़ुकाम, बच्चे छोटे बड़े, ख़वातीन और हज़रात, और बच्चे इसमें बेशुमार मरतबा इसमें मुब्तला होते हैं। जैसे जैसे मौसम तब्दील होता है तो ख़ास तौर पे गर्मी से जब सर्दी आती है तो खांसी, नज़ला और बुखार लाजमी होता है। बिल बढ़ जाता है डॉक्टर का और हुक्मा का, और आपको बार बार पैसे लगाने पड़ते हैं। मैं आपको नुस्खा बताने लगा हूँ, वो नुस्खा बना लें। सर्दी आने से पहले पहले हर हाल में नुस्खा बना के घर में रख लें। आपका 1 रुपया भी नहीं लगेगा और इंशाल्लाह नुस्खा भी तैयार हो जाएगा। आप हैरान होंगे कि बगैर पैसों का नुस्खा कैसे तैयार होगा। और इंशाल्लाह एक मतलब भी आपको डॉक्टर हकीम के लिए, डॉक्टर और हकीम के पास बिल्कुल नहीं जाना पड़ेगा खांसी, नज़ला, बुखार के लिए, ना बच्चों के लिए ना बड़ों के लिए। नुस्खा आप नोट फरमा लें। बरगे तुलसी और मिर्च स्याह, सिर्फ ये 2 चीज़ें हैं बस। बरगे तुलसी, न्याज़बो का पौधा जिसको कहते हैं, न्याज़बो का पौधा जगह जगह बबरी भी कहते हैं इसको। सिंध के अंदर इसको बबरी बोलते हैं, और इसको जो है पंजाब में न्याज़बो का पौधा कहते हैं, और इसको इंडिया के अंदर जो है वो बरसगीर के अंदर इसको जो है वो कहा जाता है तुलसी। तो तुलसी के पत्ते आप ले लें 50 ग्राम, इसको लेके खुश कर लें 50 ग्राम वो, और इसके अंदर आपने डालनी है 20 ग्राम मिर्च, काली मिर्च। तो मिर्च या ये 2 चीज़ें बिल्कुल बारीक करके ग्राइंड करके इसको रगड़ के रख लें। और चाय वाली 1/4 चमची बुखार जब हो, अच्छा एक बात और बता दूं आपको, बुखार ना भी हो तो सर्दी में इसको इस्तेमाल करें। खांसी, नज़ला इसके लिए बड़ी अक्सीर चीज़ है। नज़ले के लिए, ज़ुकाम के लिए, बार बार बुखार जो आ जाता है उसके लिए सर्दी में बुखार चढ़ता है, क्योंकि जब सर्दी स्टार्ट होती है तो उस वक्त खुश्क सर्दी होती है, बारिशें नहीं हुई होती। तो उस वक्त मैं पहले ही आपको एहतियात के तौर पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने का आपको ये फ़ायदा होगा कि मैं मौसम के लिहाज से भी आपको तमाम एहतियातें जो है वो मद्देनज़र रखते हुए आपको नुस्खा बताता हूँ। तो ये आप बना लें। इंशाल्लाह आप छोटे बच्चों को जो है वो बिल्कुल, भले 1 माह का बच्चा क्यों ना हो, आप उसको एक चुटकी मुँह में रखें। इंशाल्लाह उसकी छाती भी साफ़ होगी, उसका रेशा, उसकी बलगम चढ़ जाएगी इंशाल्लाह, और सारा रेशा बाहर निकल आएगा। बुखार को पहली ही खुराक से आराम आ जाएगा इंशाल्लाह। बर्ग तुलसी और मिर्च स्याह, ऐसा आपको ज़बरदस्त नुस्खा बताया है कि 1 रुपया आपका नहीं लगेगा। मिर्च स्याह आपके किचन के अंदर मौजूद है, और बर्ग तुलसी, न्याज़बो का पौधा जगह जगह पे मौजूद है। इसको उतारें, इसके पत्ते खुश कर लें, और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। मेरी ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोग सर्दियाँ आने से पहले पहले इसको बना लें। और हज़ारों रुपए लोग टेस्टों पे लगाते हैं, उसके बाद फलां हो गया, नमूनिया हो गया, फलां हो गया। तो इसकी किसी आपको न टेस्टों की ज़रूरत पड़ेगी इंशाल्लाह। बुखार, खांसी, नज़ला और रेशा, आपकी छाती, बच्चों की, बड़ों की, आपको इंशाल्लाह बिल्कुल आराम मिलेगा। मेरी दुआ में याद रखिएगा। नुस्खे को ज़रूर शेयर कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और दूसरा ये कि मेरे चैनल को नए आने वाले सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।